आखिर ट्रेन दिन के मुकाबले रात में तेज क्यों चलती है? दिन में काफी रोशनी भी होती है, तो रात के अंधेरों में ट्रेन की स्पीड क्यों बढ़ा दी जाती है? चलिए इसके पीछे के रीजंस को जानते हैं। रात में स्पीड तेज करने का कारण यह है कि रात में कोई भी व्यक्ति या जानवर रेलवे ट्रैक के आसपास नहीं होता है, जिससे ट्रेन को क्लियर वे मिलता है। दूसरा रीजन है कि रेल मेंटेनेंस। रात में रेलवे का कोई भी मेंटेनेंस या रिपेयरिंग का काम नहीं चलता है। और तीसरा रीजन है सिग्नल लाइट। दिन के मुकाबले सिग्नल लाइट रात को ज्यादा विजिबल रहती है, जिस वजह से ट्रेन की स्पीड को प्रॉपर मेंटेन करके लोको पायलट चलाता है। इसलिए तो लोग कहते हैं कि अगर ट्रेन लेट है तो रात